बनाने जा रही हूँ बेसन का हलवा। बेसन के हलवे में बड़े ही गुण होते हैं। अगर किसी के को जुकाम हो जाए या गला खराब हो जाए तो पतला पतला बेसन का हलवा खाने से, रेस्ट करने से जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। इसके लिए सामग्री चाहिए 200 ग्राम मैंने बेसन लिया है, 150 ग्राम मैंने मिश्री ली है। आप इसकी जगह चीनी और गुड़ भी ले सकते हो। 150 ग्राम मैंने देसी घी लिया है, आप इसकी जगह रिफाइंड भी ले सकते हो। कुछ मैंने ड्राई फ्रूट लिया है, कुछ किशमिश और बादाम को भिगोकर छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आधी चम्मच इलायची पाउडर लिया है, 2 छोटे चम्मच मैंने सूजी ली है। चलो अब शुरू करते हैं बेसन का हलवा बनाना। मैंने ये कढ़ाई ली है, अब हम गैस जलाते हैं। कढ़ाई गर्म हो चुकी है, हम सबसे पहले घी डालेंगे। अब इसमें सूजी डालेंगे, पहले इसको चलाएंगे हम। अब इसमें बेसन डालेंगे, हम अब इसको हिलाएंगे। मंदी मंदी आंच पे हम इसे भूनेंगे जब तक ये हल्का ब्राउन ना हो जाए। मंदी मंदी आंच पे इसे 10 से 15 मिनट लगेंगे। इस बेसन को भूनते हुए 10 मिनट हो गए हैं और इसे मैंने चलाती रही हूँ कि तली में ना लग जाए, इसलिए इसे चलाते रहना है। अब ये हमारा बेसन भून चुका है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे, हिलाएंगे, चलाएंगे। अब ये 3 गुना पानी डालेंगे। 1 कटोरी बेसन तो 3 कटोरी पानी। 1, 2, 3। अब इस गैस को थोड़ी सी तेज करेंगे और इसको चलाएंगे। चलाते रहना हमें, नहीं तो ये तली में लग जाएगा बेसन, हलवा अच्छा नहीं बनेगा। धीरे धीरे आराम से चलाना है इसको हमें जब तक ये पकाना था, जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। इसे मेरे को 1 से 2 मिनट लगा है। अगर आपको जुकाम है तो पतला हलवा बना के खाइए तो जुकाम ठीक हो जाएगा। अब हम इसमें इलायची पाउडर डालेंगे, चलाएंगे और ये हम ड्राई फ्रूट डालेंगे, मिलाएंगे। अब हमारा ये हलवा बनके तैयार हो गया है, हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। मेरा बेसन का हलवा बनके तैयार हो गया है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। थैंक यू।